महाराष्ट्र टुडे परिस्थितीचा आढावा परभणी भारतीय वीर सैनिकांच्या सन्मानासाठी वंचित बहुजन आघाडीच्या वतीने तिरंगा रॅली सध्या भारत पाकिस्तान यांच्यात युद्ध सुरू आहे या युद्धात शहीद झालेल्या वीर जवानांना व भारतीय जनता आणि वीर सैनिकांच्या सन्मानासाठी वंचित बहुजन आघाडी जिल्हा परभणीच्या वतीने तिरंगा रॅली काढण्यात आली ही तिरंगा रॅली परभणी शहरातील क्रांतेश्वरी महात्मा फुले स्मारक पासून ते दे भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या पुतळ्यापर्यंत काढण्यात आले आहे या तिरंगा रॅलीमध्ये उत्तर अध्यक्ष तुकाराम भरती वंचित भोजन आघाडीचे दक्षिण जिल्हा अध्यक्ष सुनील मगरे महिला जिल्हा अध्यक्ष सुनीताताई साळवे उत्तर युवक जिल्हा अध्यक्ष गणेश गाडे दक्षिण युवा जिल्हा अध्यक्ष तुषार गायकवाड शहराध्यक्ष रणजित मकरंद युवा शहराध्यक्ष प्रमोद भाऊ कुटे अध्यक्ष प्रमोद अंभोरे तो वंचित सह वंचित भोजन आघाड़ी पदाधिकारी मोटा संख्य ने तिरंगा रैली में सहभागी होते महाराष्ट्र तो तोड़े मार्ग सा प्रतिनिधि राहुल धबाले पर लोग जो मारे गए हैं और वो सबसे पहले तो देशद्रोही और पाकिस्तान का जो नजरिया था कि भाई देश के अंदर भाईचारे को ख़त्म करने का मगर हमारे जो जवान हैं भारत के जो जवान हैं उन्होंने कि के सपना को उनको श्योरम चूर कर दिया है इसलिए सरदे सब साहब अम्बेडकर साहब ने एक तिरंगा रैली निकाल के देश को ये बता दिया है कि संविधान के जो संविधान का जो रक्षक करते हैं और देश के जो मिलिट्री हमारे उनका जो रक्षक करते हैं सिर्फ देश का हर वासी इनका उनकी ताकत बढ़ाने के वास्ते आज ये रैली को आयोजित किया है इसलिए सबसे पहले मैं उस आतंकवादी का निश्चित करता हूं और तमाम जितने भी हिंदुस्तान के पैंतीस करोड़ मुसलमान हैं हम पूरे भारत देश के साथ हैं और भारत देश बोले तो हमारा संविधान और हमारा देश ही हमारे लिए सब कुछ है हमारा ईमान हमारा देश हमारी मिट्टी हमें दफन भी यहाँ होना है और ज़िंदा भी यहाँ ही रहना है भारत के साथ और भारत के सैनिक के साथ हर मुसलमान देश का है जय हिंद जय भारत आजच महाराष्ट्र टुडे ट्वेंटी फोर न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि सत्य परिस्थितीचा सविस्तर आढावा पहा